हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आप लोग इन्फिनिक्स कंपनी का मोबाइल फ़ोन यूज़ करते हैं, इन्फिनिक्स हॉट 10 प्ले, और अगर आपको इस मॉडल में साउंड की प्रॉब्लम आती है, मीडिया साउंड हो, कॉलिंग साउंड हो, कोई भी साउंड की अगर आपको प्रॉब्लम आती है तो कैसे आप लोग यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे, वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल प्लीज़ सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकॉन। सो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपको अपने इन्फिनिक्स हॉट प्ले को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करना है। ठीक है, एक बार आप लोग ये तरीका का यूज़ करके देखिए, हो सकता है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाए। या फिर अगर ये तरीका काम ना करे तो आपको जाना होगा सेटिंग्स पे, और यहाँ पे हमें स्क्रॉल डाउन करना है, बैकअप एंड रीसेट पे क्लिक करना होगा। देन हम क्लिक करेंगे रीसेट पे, और हमें जो सेकेंड ऑप्शन मिलता है रीसेट ऑल सेटिंग्स का, इस पर क्लिक करना है। हमें अपने लॉक स्क्रीन का पासवर्ड डालना है, और हमें अपने इन्फिनिक्स हॉट प्ले मतलब रीसेट करना है। ठीक है, रीसेट क्यों करना है, इसमें होगा क्या, जो भी गलत एक्टिविटी की वजह से आपको ये प्रॉब्लम आ रही थी, सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, देन आपकी ये प्रॉब्लम भी ठीक हो जाएगी। ओके, इसमें आपका कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, तो आपको निश्चिंत रहना है। सो टॉपिक इस कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।